हेलो स्टूडेंट्स, टुडे विल बी डिस्कस अबाउट द नेचुरल अप्रोच। ओके, आज का हमारा टॉपिक है नेचुरल अप्रोच। द नेचुरल अप्रोच इज अ मेथड ऑफ लैंग्वेज टीचिंग डेवलप्ड बाय स्टीफन क्रेशन एंड ट्रेसी टेरेल इन द लेट 1970 एंड अर्ली 1980। इट एम्स टू फॉस्टर नेचुरलिस्टिक language acquisition in a classroom setting, and to this end it emphasizes communications and places decreased importance on conscious grammar study and explicit correction of students' error. Efforts are also made to make the learning environment as stress-free as possible. In the natural approach, language output is not forced but allowed to emerge spontaneously after students have attended to large amounts of comprehensive language input. The natural approach shares many features with the direct method itself, also known as the natural method, which was formulated around 1900 and was also a reaction to grammar translation. Both the natural approach and the direct method are based on the idea of enabling naturalistic language acquisition in the language classroom. They differ in that the natural approach put less emphasis on practice and more an exposure to language input and on reducing learners' anxiety. ये जो है नेचुरल अप्रोच 1970 के दशक के अंत और 1980 के दशक के शुरुआत में स्टीफन क्रेशन और ट्रेसी ट्रेल द्वारा विकसित भाषा शिक्षण की एक विधि है। इसका उद्देश्य कक्षा की सेटिंग में प्राकृतिक भाषा के अधिग्रहण को बढ़ावा देना है और इसके लिए संचार पर भी जोर देता है और सचेत व्याकरण अध्ययन छात्र त्रुटियों के स्पष्ट सुधार पर महत्व को कम करता है। पढ़ाई के माहौल को यथासंभव तनाव मुक्त बनाने का भी प्रयास किया जाता है। प्राकृतिक दृष्टिकोण में भाषा उत्पादन को मजबूर नहीं किया जाता, लेकिन छात्रों द्वारा बड़ी मात्रा में समझने योग्य भाषा इनपुट में भाग लेने के बाद स्वचालित रूप से उभरने की अनुमति भी दी जाती है। प्राकृतिक दृष्टिकोण प्रत्यक्ष विधि के साथ कई विशेषताएँ साझा करता है। स्वयं को प्राकृतिक विधि के रूप में भी जाना जाता है, जिसे 1900 के आसपास तैयार किया गया था और यह व्याकरण अनुवाद की एक प्रतिक्रिया भी थी। प्राकृतिक दृष्टिकोण और प्रत्यक्ष विधि दोनों भाषा कक्षा में प्राकृतिक भाषा अधिग्रहण को सक्षम करने के विचार पर भी आधारित हैं। वह इस बात पर भिन्न है कि प्राकृतिक दृष्टिकोण अभ्यास पर कम जोर देता है और भाषा इनपुट के संपर्क में और शिक्षार्थियों की चिंता को कम करने पर अधिक जोर देता है। ओके, although Terrell originally created the natural approach without relying on a particular theoretical model, his subsequent collaboration with Krashen has meant that the method is often seen as an application to language teaching of Krashen's monitor model. Krashen's outlined five hypotheses in his model. First, the acquisition learning hypothesis. The acquisition learning hypothesis makes a distinction between acquisition and learning. Krashen defines acquisition as a unconscious process that involves the naturalistic development of language proficiency through understanding language and through using language for meaningful communication. Learning, on the other hand, as a conscious process in which rules of a language are developed. Okay, this states that there is a strict separation between conscious learning of language and subconscious acquisition of language, and that only acquisition can lead to fluent language use. यानी कि अधिग्रहण सीखने परिकल्पना। इसमें कहा गया है कि भाषा के सचेत सीखने भाषा के अवचेतन अधिग्रहण के बीच एक सख्त अलगाव है और केवल अधिग्रहण से ही धारा प्रभाव भाषा का उपयोग हो सकता है। नेक्स्ट है मॉनिटर हाइपोथेसिस। दिस स्टेट्स दैट लैंग्वेज नॉलेज दैट कॉन्शियसली लर्न इट कैन ओनली बी यूज्ड टू
monitor hypothesis. Not to generate new language, monitoring output requires learners to be focused on the rule and to have time to apply it. Okay. हाँ, ये बताता है कि होश पूर्वक सीखे गए भाषा ज्ञान का उपयोग केवल आउटपुट की निगरानी के लिए किया जाता है, ना कि नई भाषा उत्पन्न करने के लिए. मॉनिटरिंग आउटपुट के लिए शिक्षार्थियों को नियम पर ध्यान केंद्रित करने और उसको लागू करने के लिए भी समय की आवश्यकता होती है. नेक्स्ट है इनपुट हाइपोथेसिस. दिस स्टेट दैट लैंग्वेज इज रिक्वायर्ड बाय एक्सपोजर टू comprehensible input at a level a little higher than that the learner can already understand. Krashen names this kind of input I+1. यानी इसमें क्या होता है, इनपुट हाइपोथेसिस के अनुसार अधिग्रहण तब होता है जब कोई ऐसी भाषा के संपर्क में आता है जो बोधगम्य हो और जिसमें I+1 हो. इसका मीन्स होता है अधिग्रहणकर्ता की प्रवीणता का वर्तमान स्तर. ओके, प्लस वन का अर्थ उस भाषा के लिए है जो अधिग्रहणकर्ता की क्षमता के वर्तमान स्तर से थोड़ा सा परे है, को समझकर एक उच्च स्तर पर जाने में सक्षम है. नेक्स्ट द नेचुरल ऑर्डर हाइपोथेसिस. दिस स्टेट दैट लर्नर्स एक्वायर द ग्रामेटिकल फीचर्स ऑफ अ लैंग्वेज इन अ फिक्स्ड ऑर्डर एंड दैट दिस इज नॉट अफेक्टेड बाय instructions. Okay. With regard to language, Krashen and Terrell place emphasis on the primacy of meaning and communications. In contrast to grammar, which does not require special attention or analysis, vocabulary plays a paramount role. The theory as well as the design and the procedures in the natural approach are based on Krashen's language acquisition theory. The basic principles of Krashen's theory are outlined in the monitor model, a model of second language acquisition consisting of 5 hypotheses. ओके, डिस्पाइट इट्स बेसिस इन क्रेशन्स थ्योरी द नेचुरल अप्रोच डज नॉट एडहेर टू द थ्योरी स्ट्रिक्टली. इन पर्टिकुलर टेरल परसीव्स अ ग्रेटर रोल फॉर द कॉन्शियस लर्निंग ऑफ ग्रामर देन क्रेशन. क्रेशन्स मॉनिटर हाइपोथेसिस कंटेंड्स दैट कॉन्शियस लर्निंग हैज नो इफेक्ट ऑन लर्नर्स एबिलिटी टू जनरेट न्यू लैंग्वेज. Whereas Terrell believes that some conscious learning of grammar rules can be beneficial. Okay. Affective filter hypothesis. This is stated that learners must be relaxed and open to learning in order for language to be acquired. Learners who are nervous or distressed may not learn features in the input that more relaxed learners would pick up with little effort. क्रेशन के सिद्धांत में इसके आधार के बावजूद प्राकृतिक दृष्टिकोण सिद्धांत का कड़ाई से पालन नहीं करता है. विशेष रूप से टेरल के क्रेशन की तुलना में व्याकरण के जागरूक सीखने के लिए एक बड़ी भूमिका मिलती है. क्रेशन के मॉनिटर परिकल्पना का तर्क है कि सचेत सीखने का शिक्षार्थियों की नई भाषा उत्पन्न करने की क्षमता पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, जबकि टेरल का मानना है कि व्याकरण के नियमों की कुछ सचेत शिक्षा फायदेमंद भी हो सकती है. ये जो भावनात्मक फिल्टर परिकल्पना है, इसमें कहा गया है कि भाषा सीखने के लिए शिक्षार्थियों को तनाव मुक्त होना चाहिए और सीखने के लिए बिल्कुल ओपन होना चाहिए. जो शिक्षार्थी घबराए हुए होते हैं, वे इनपुट में उन विशेषताओं को नहीं सीख पाते जो अधिक आराम से सीखने वाले थोड़े प्रयास से वो सीख सकते हैं. द नेचुरल अप्रोच हैज बिकम क्लोजली
associated with Crescent Monitor Model, and it is often seen as an application of the theory to language teaching. Despite the perceptions, there are some differences, particularly Terrell's view that some degree of conscious grammar study can be beneficial. The syllabus focuses on activities which Terrell sees as promoting subconscious language acquisition. He divides these activities into four main areas. Content activities such as learning a new subject in the target language, activities which focus on personalizing language such as the students sharing their favorite music, games, problem solving activities. ये जो है नेचुरल अप्रोच के अकॉर्डिंग बोधगम्य इनपुट सार्थक संचार आराम से कक्षा के माहौल पर भी जोर दिया जाता है। तनाव को कम करने के लिए शिक्षार्थी को तब तक कुछ भी कहने की आवश्यकता नहीं है जब तक वो खुद को रेडी महसूस ना करें, लेकिन उनसे शिक्षक के आदेशों प्रश्नों का उत्तर देने की भी अपेक्षा की जाती है। प्राकृतिक दृष्टिकोण के उपयोग के लिए वकालत की गई प्रक्रियाओं तकनीकों के बारे में कुछ भी नया नहीं है। ओके, इसमें समझदार इनपुट और एक अच्छा वातावरण प्रदान करना जो इनपुट की समझ का वो एक संकेत देता है, शिक्षार्थी की चिंता को कम करता है, शिक्षार्थी के आत्मविश्वास को भी अधिक करता है। ओके, द नेचुरल अप्रोच बिलोंग्स टू ट्रेडिशन ऑफ लैंग्वेज टीचिंग मेथड बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ हाउ लर्नर्स एक्वायर बोथ फर्स्ट एंड सेकेंड लैंग्वेज इन नॉन फॉर्मल सेटिंग। सच मेथड रिजेक्ट ऑफ द फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लैंग्वेज एज अ प्री रिक्वायर्ड टू टीचिंग। दे होल्ड विद न्यू मार्क एंड रिवील दैट एन अडल्ट कैन इफेक्टिवली वाई टॉट बाई ग्रामेटिकल अनऑर्डर्ड मटेरियल्स एंड दैट सच एन अप्रोच इज इनडीड द ओनली लर्निंग प्रोसेस विच वी नो फॉर सर्टेन विल प्रोड्यूस मास्टरी ऑफ द लैंग्वेज एट अ नेटिव लैंग्वेज लेवल। इन द नेचुरल अप्रोच अ फोकस ऑन कॉम्प्रिहेंशन एंड मीनिंगफुल कम्युनिकेशन एज वेल एज द प्रोविजन ऑफ द राइट काइंड्स ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनपुट प्रोवाइड द नेसेसरी एंड सफिशियंट कंडीशंस फॉर सक्सेसफुल क्लासरूम्स। सेकेंड एंड फॉरन लैंग्वेज एक्विजिशन दिस हैज लेड अ न्यू रेशनेबल फॉर द इंटीग्रेशन एंड अडेप्टेशंस ऑफ टेक्निक्स ड्रॉन फ्रॉम अ वाइड वेराइटी ऑफ एग्जिटिंग सोर्सेज। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग।